दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको शीख के बारे में बताऊंगा कि शीख रोकने का कितना नुकसान होता है और बहुत सारे लोग जो है वो स्मार्ट बनने की कोशिश में शीख आने वक्त अपना नाक और मुंह बंद कर लेते हैं और उस ऐसा करने से आपके जिस्म पे क्या नुकसान होते हैं वो मैं आपको अभी बता देता हूँ। अब आप कहेंगे कि अगर शीख के बहुत सारे नुकसान हैं तो हमने तो कई मरतबा इस तरह से किया है, तो फिर मैं आपको कहूँगा कि अगर उस के करने के बाद भी आप अगर ज़िंदा हैं तो आप बड़े लकी हैं। और अब मैं आपको बताता हूँ, मेरे वीडियो को गौर से देखिएगा कि शीख आने के कितने नुकसान होते हैं और उसकी वजह से आप कहाँ पहुँच सकते हैं। शीख आने की सूरत में आपके फेफड़ों की हवा की रफ्तार कितनी होती है? तकरीबन 100 माइल्स पर आवर्स के हिसाब से उनकी रफ्तार होती है और कई बार इससे भी ज़्यादा होती है। और अब आप सोचिए कि इतनी बड़ी तेज़ रफ्तार को अगर आप रोकने की कोशिश करेंगे तो आप कितनी बड़ी गलती कर रहे हैं। सर्दी खांसी तो एक कॉमन सी बात है और सर्दी खांसी में शीख आना सबके साथ यही होता है। और कभी कभी तो आप लोगों के दरमियान जब होते हैं तो आप बड़े स्मार्ट बनने की कोशिश करते हैं और अपनी नाक और मुंह को बंद करके शीख को रोक लेते हैं। और अगर आपको भी इस तरह की आदत है तो मैं आपको बता देता हूँ कि इस आदत को फ़ौरन ही छोड़ दें। कहीं आपके साथ भी ऐसा ना हो कि जैसा एक 34 इयर्स ओल्ड मेल के साथ इस तरह से हुआ है और वो हॉस्पिटल के बेड पे पड़ा हुआ और सांसें गिन रहा है और अब देखें कि उसके साथ क्या हुआ है। उससे शीख आ रही थी और उसने नाक बंद की, मुंह को और फिर शीख को रोक दिया। शीख को बाहर निकलने की जगह ही नहीं मिली। उससे क्या हुआ, गले के पीछे प्रेशर पड़ा और वहाँ पे आपका जो ट्रेकिया है उसमें छेद हो गया। जाहिर है हवा को कहीं और जगह रास्ता मिला ही नहीं निकलने का, तो उसने प्रेशर वहाँ पे बिल्टअप किया और प्रेशर बनने की सूरत में वहाँ ट्रेकिया के बैक साइड पे एक होल बना। उसकी वजह से उसको पेन भी हुआ और फिर खाना निकलने में तकलीफ़ हुई और बात करने में तकलीफ़ हुई। फिर उसके घर वाले उसे हॉस्पिटल में ले गए और वहाँ तकरीबन 1 हफ़्ता एडमिट रहा और वहाँ पर उसको एनजी ट्यूब पास किया गया, खाने की नाली जिसको बोलते हैं, और उसके ज़रिए उसको खाना पीना दिया जा रहा था क्योंकि उसकी हालत ही ऐसी थी कि न वो निकल सक रहा था न बात कर रहा था। जब हिस्ट्री ली गई तो फिर पता चला कि उसके शीख रोकने के कारण उसका गले के पीछे वाला जो हिस्सा लैरिंक्स कहते हैं उसमें सुराख हो गया। जब इंसान चीख देता है उस वक्त आपके सांस की नाली और सीने के दरमियान हवा का दबाव बहुत तेज़ होता है की वजह से वहाँ प्रेशर एक डेवलप हो जाता है। और जब अगर कोई नाक और मुंह बंद करके चीख को रोकने की कोशिश करता है तो फिर वहाँ और ज़्यादा प्रेशर बढ़ जाता है क्योंकि इन नालियों का जो फंक्शन है वो वन वे होता है, एक का सांस को निकालना और दूसरे का खाना को निकलना। ऐसे में जब हवा का दबाव बढ़ जाता है और उसको बाहर निकलने की जगह नहीं मिलती तो फिर उसका रिज़ल्ट यही होता है कि उसके पीछे सुराख या छेद जो है बनना शुरू हो जाता है। तो नाक और मुंह को बंद करके शीख को रोकने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। इससे बहुत बड़े नुकसानात का सामना करना पड़ता है, जैसे मैंने आपको बता दिया, जैसे कि फेफड़ों के पास में हवा फंस सकती है, यहाँ तक कि दिमाग में ले जाने वाली नसें जो हैं उनमें भी छेद हो सकता है। तो दोस्तों आइंदा आप प्रॉमिस करें कि जब भी आपको कोई छींक आ जाए तो आपने छींक को रोकना नहीं है, बल्कि मुंह पे हाथ रख के या कोई रुमाल हो या टिश्यू पेपर हो तो वो आप छींक को आप दे सकते हैं ताकि आपका जो अंदर का प्रेशर बिल्डअप हो चुका है वो आप बाहर अखराज हो जाए उसका और आपको नुकसान भी ना उठाना पड़े। दोस्तों तो मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो मेरी आपको पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ सीखा होगा। और मुझे अब इजाज़त दीजिए इस उम्मीद के साथ कि आप अपना ख्याल रखिएगा और आइंदा जब छींक आए तो उसे दे दीजिएगा फ़ौरन ही। और तब तक के लिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।